हे फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो क्लिप मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ ये लगभग एक सप्ताह पुराना है। तो ये क्लिप मैंने बनाया था लेकिन मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाई थी। बीच में कुछ ना कुछ रीज़न हो जा रहे थे और थोड़ी मेरी बीच में तबीयत भी ख़राब हो गई थी, तो मैं ये क्लिप नहीं शेयर कर पाई थी। तो ये रात के लगभग 10 बजे का क्लिप है फ्रेंड्स। और हम लोग मतलब खाना बनाकर रखे थे, अभी खाना खाए भी नहीं थे। उसी समय ना अचानक से ये जो है यहाँ जो हमारे घर में कुत्ते के बच्चे रहते थे वो चले गए। जब आप लोगों को पता है यहाँ से वो लोग चले गए, थोड़ा बड़ा हो गया तो होता ही है कि ये लोग रोड वाले कुत्ते हैं तो हमेशा घर में रहते नहीं हैं, तो चले गए। लेकिन है ना अचानक से एक दिन है ना ये एक जो बाघा है, इसको हम लोग बाघा नाम डाल दिए थे फ्रेंड्स। आप लोगों को पता है, मैंने नाम भी बताया था सबका। ये ना मतलब रात 10 बजे आकर बहुत ज़ोर ज़ोर से रो रहा था गार्डन में आके। फिर मैं अचानक गेट खोलकर जब निकली, खा लो और रोटी बच गया ना, खाओ, जाओ खा लिया, पेट भरा। हाँ, किसने मार दिया तुमको पैर में? किसने मार दिया पैर में? किसने मार दिया? कोई नहीं, रात में तुम यहीं सो जाओ, ठीक है? यहीं सो जाओ, भागा, यहीं सो जाओ, नहीं जाना रात में कहीं, सुबह चले जाना। हाँ, क्या हुआ, क्या हुआ? आओ इधर, आओ इधर, आओ इधर, आओ, आ जाओ इधर, आओ आओ। कोई और यहाँ नहीं है, तुम अकेले हो, जा रहे हो, भागा। पानी पी लो, पी लो, पानी पी लो, पियो पानी पियो। प्यास भी लगी थी, भूख भी लगी थी। अब पैर में किसी ने मार दिया है, चल भी नहीं पा रहा है सही से। जब तक यहाँ था कितना सुरक्षित था ये लोग। क्या हो गया, क्या हो गया? हाँ, देखो वहाँ रोटी और रखा हुआ है, खा लो। ये तो रोटी रखा हुआ, खाओ खाओ, रोटी खाओ, खा लो रोटी। नहीं खाना है अब? खा लो रोटी, खाओ, खा लो रोटी, खा लो। अंदर नहीं जाते, इधर आ जाओ, भागा। हाँ, सो जाओ वहीं सीढ़ी पे, सो जाओ, सो जाओ वहीं, सो जाओ। और देखकर आप समझ ही गए फ्रेंड्स क्या हुआ है इस कुत्ते के बच्चे के साथ, यही बाघा के साथ। इसके पैरों में ना बहुत बुरी तरह किसी ने मारा है। मतलब ऐसा लग रहा है ना जैसे कि वो टूट गया हो, मगर मुझे छूने में भी डर लग रहा है और कोई है भी नहीं अभी फ़िलहाल। मैं और सौरभ भी हैं घर में, तो समझ ही नहीं आ रहा है कि ना इसको कैसे मतलब ठीक करें। और मेरे पास कोई ऐसा मतलब दवाई भी नहीं है जिसको इसमें डालें। तो फिर मैं ना मतलब इसको ऐसे ही खाना वाना दी और इतना भूखा था फ्रेंड्स और प्यासा था। आते ही इसने पहले 3 रोटियाँ खाई है, उसके बाद इसका पेट भरा है। फिर है ना ये पानी पिया और उसके बाद ये ना बुरी तरह ना मतलब जब पेट भर गया फिर है ना ये इसका दर्द का जब है ना फिर दर्द की वजह से ये रोने लगा। मतलब होता है ना कि जब बहुत ज़्यादा भूखा होता है इंसान तो पहले पेट भरता है, उसके बाद फिर ये रोना शुरू कर दिया। और जब आया था फ्रेंड्स इतनी ज़ोर से चीखे मार के रो रहा था। मैं अचानक से निकली, अभी भी आप देख रहे हैं फ्रेंड्स ये कैसे रो रहा है। और ओहो, पता नहीं मतलब ऐसे कैसे इंसान होते हैं कि जानवरों को इतनी बुरी तरह मारना मुझे नहीं समझ आता है। क्योंकि है ना इंसान को ये समझना चाहिए जानवर कभी भी ऐसे किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता जब तक आप उसे छेड़ोगे नहीं। मतलब उसे जब जान का खतरा होता है तभी वो अटैक करता है। लेकिन ये छोटे से कुत्ते के बच्चे ने किसी का क्या बिगाड़ा था जो इतनी बुरी तरह मारा। और ना अभी भी फ्रेंड जितने भी कुत्ते के बच्चे हैं ना, किसी को भी कहीं कोई मारता है ना तो वो अभी भी वहाँ यहाँ आ जाते हैं और यहाँ खाना वाना खा के चले जाते हैं। लेकिन ये बाघा जो अभी 1 हफ्ते हो गए, पूरे 1 हफ्ते हो गए फ्रेंड्स, ये कहीं नहीं जाता। ये इतना डर गया है कि अब यहाँ से वो बाहर जाता ही नहीं है। तो हम लोग ना उसको मतलब एक तरह से पाल ही लिए हैं। भले हम लोग घर के अंदर उसको नहीं रखते हैं क्योंकि वो रोड के कुत्ते हैं फ्रेंड, उसको जो है मतलब कोई नहलाना धुलाना तो होता नहीं है, तो वो गार्डन में ही रहता है। लेकिन उसको खाना वगैरह टाइम से मैं देती रहती हूँ। और वो जो है रात में भी कई बार ऐसा होता है कि वो रोने लगता है, चिल्लाने लगता है, डर जाता है। तो मैं रात में भी कभी कभी 2 बजे 2:30 बजे जग कर मैं गार्डन में खोल के और है ना मतलब उसके बातें कर लेती हूँ थोड़ा, तो उसको हिम्मत मिल जाता है। फिर वो रहता है क्योंकि होता है ना अकेला है, बिल्कुल अकेला है और वो बहुत बुरी तरह डरा हुआ है। लेकिन हाँ पहले से ना उसका जो है पैर अच्छा हो गया है, टूटा तो नहीं है। लेकिन हाँ अभी भी चलने में थोड़ी उसे प्रॉब्लम हो रही है, जबकि 1 सप्ताह हो गया। ये कटपुड़वा जो है रोज आकर ना इसमें होल करती है। ये देखिए ये चिड़िया, ये देखिए होल कर, ये रोज आती है, रोज मैं इसको देखती हूँ। और इसका ना आने का समय भी यही है।
मतलब ये दोपहर मतलब 3 से 4 के बीच में आती है और रोज़ ये कोशिश करती है। और फिर यहाँ मैंने इससे पहले आपको अरबी के पत्ते की सब्जी भी दिखाया, तो मैंने फुल रेसिपी नहीं शेयर की फ्रेंड्स, क्योंकि मैं कई बार अपने वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ। और यहाँ फिर शाम का नाश्ता बन रहा है फ्रेंड्स, तो यहाँ चूड़ा फ्राई कर रही हूँ और चाय भी बना रही हूँ साथ में। और शाम के इस समय है ना लगभग 7 बज गए हैं फ्रेंड्स, और बाहर देख सकते हैं आप अंधेरा भी होने लगा है। तो मैं है ना चूड़ा फ्राई करके उसके बाद है ना शाम की जो है पूजा भी सौरभ को बोली हूँ करने, क्योंकि मुझे करना नहीं है। और सौरभ को मैंने पूजा तो करने बोल दिया, लेकिन वो ना लाइट वगैरह नहीं जलाता है। तो शाम का जो है पूजा से पहले मैं सारी जगह का लाइट जला देती हूँ। तो वही मैं ना बाहर का भी और सीढ़ी के नीचे का भी सभी जगह का जला रही हूँ, क्योंकि बच्चे हैं ना पूजा कर लिया ही बहुत है, और वो भी बहुत मेहनत करना पड़ता है कि पूजा करो बहुत मुश्किल हो जाती है मुझे। महीने के 4-5 दिन जो है ना पूजा के लिए उसे बहुत मेहनत करना पड़ता है, तभी वो शाम की पूजा करता है। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को क्या दिखा रही हूँ, कितना खूबसूरत लग रहा है चांद। और मैं लाइट जला रही थी, लाइट और चांद साथ साथ नज़र आ रहा था। ये देखिए फ्रेंड्स, शाम के ना 7 बज रहे हैं और ये देखिए चांद कितना सुंदर नज़र आ रहा है। मैं आई थी बाहर लाइट जलाने और यहाँ दिखाई दे रहा है चांद, और अभी पूरी तरह से अंधेरा नहीं हुआ है। कितनी काली लग रही हूँ बाहर अंधेरे में। और यहाँ देखिए ये बाघा, दिखाती हूँ मैं बाघा को। ये देखिए बाघा, क्यों बग्गी अकेले पड़ गया? हाँ बग्गी। और ये अब यहीं रहता है, ये भी हम लोगों का घर का एक सदस्य बन गया है। देखिए शाम का नज़ारा कुछ हमारे घर के गार्डन का। ये देखिए अभी शाम के 7 बज रहे हैं, तो 7 बजे तो अंधेरा फ्रेंड्स हो ही जाता है। और ये देखिए ये मैं जहाँ आऊँगी भी पीछे पीछे रहेगा, तो कोई बात नहीं। ये देखिए ये चांद बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। ठीक है बग्गी लाइट जला दी हूँ, अब डरने का कोई काम नहीं, तुम यहीं बैठो सीढ़ी पे, ठीक है? बैठ जा, फिर रात में खाना बनेगा, खाना अभी खाए हो ना। और फ्रेंड ये नाइट का क्लिप है, यहाँ खाना वगैरह मेरा बन गया था, लेकिन अभी खाया किसी ने नहीं है। तो मैं आ गई हूँ कमरे में, कपड़ा फोल्ड करना था, क्योंकि मेरी आदत है जब भी मैं ना कपड़ा रखती हूँ उठा के, मतलब सूखा हुआ कपड़ा, तो मैं तुरंत नहीं फोल्ड करती हूँ, मैं रात में ही फ्री टाइम से इसको फोल्ड करती हूँ। तो वही मैं भी फोल्ड कर रही हूँ फ्रेंड्स। और आप लोगों को जो अभी मैंने इससे पहले जो क्लिप देखा, अभी जो बाघा को मैंने दिखाया, तो ये नाइट का क्लिप है, यानी कि ये संडे नाइट का क्लिप था फ्रेंड्स, संडे इवनिंग का 7 बजे का। तो वो 1 हफ्ते से अब यहीं है, वो कहीं नहीं जाता है। तो मुझे भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि है ना यहाँ वो लोग पला है। और ऐसे भी फ्रेंड्स कोई भी जानवर हो उसको है ना मतलब कुछ नहीं, वो भूखा सिर्फ होता है खाने का और प्यार का। अगर उसको है ना खाना हम लोग देते हैं और है ना, तो वो उसके बदले बहुत प्यार देता है और वफादारी या ईमानदारी देता है। इसलिए ना बेजुबान को नहीं मारना चाहिए। कोई ऐसे मार देता है ना, मुझे बहुत ही बुरा लगता है। अगर मेरे सामने कोई उसे मारता तो मैं ज़रूर उससे लड़ जाती, लेकिन किसने मारा था कुछ पता नहीं चला फ्रेंड्स। तो अब की वीडियो मेरी यहीं तक है फ्रेंड्स, बाय।